Hello, my dear students. How are you? I hope you are fine and safe at your homes. Students, some of my students are calling me and giving me so many messages to give macroeconomics lectures. Students, with this video, I am giving you lectures on banking. As you know, banking is a long chapter. As I have delivered my last lectures on money, this is a unit, money and banking, and sometimes it is given separately. And today with this lecture, I am going to start banking, and there will be many videos on the same topic, and you have to keep watching patiently on these videos. And students, I hope if you like this video, then you would definitely share it to your friends so that I may be motivated or boosted to bring such more interesting lectures for you. Students, as far as I am concerned, I tried my best to make this video more interesting and easy. Students, firstly, you should know what is the banking system. Friends, banking is a system which is concerned with the supply of money in the market and money creation in the market by our commercial banks, as well as to control the expansion or contraction of money by pursuing monetary policy by our RBI. So this system is called banking. Students, watch this video carefully and note whatever the main points according to this question. This question is very important, means this topic is very important for 6 marks questions also in CBSE final examination. I hope this video would help you in this point of view. Students, let's start our topic, that is process of credit creation. Students, always you should keep it in mind, RBI is our apex bank, but all other banks that we call commercial banks, that are the supportive system, and those banks, means all these banks work on the guidelines of RBI. Students, money creation is pursued by commercial banks dealing directly with the public. But RBI controls this expansion or credit creation ability of the banks. Okay, firstly, we should understand what is process of credit creation. Students, you may be asked this question two types, in two ways. Means with the numerical example as well as the steps. Now, I will make this lecture easy in your Hindi and English. Okay. Students, I am going to start process of credit creation. Firstly, it is having some steps that are taken for credit creation. Okay, first step is banks open a primary deposit. Okay, firstly, जो हमारा banking system है, commercial banks हैं, यही public के साथ directly deal करते हैं, RBI directly deal नहीं करता है. तो जितना भी money supply है, मनी सप्लाई मार्केट में पहुंचेगा कैसे, विद द हेल्प ऑफ कमर्शियल बैंक्स दैट आर डायरेक्टली डीलिंग टू द पीपल. सो बाय कैश रिसीव्ड बाय पीपल, जो भी लोग अपना कैश सेविंग्स के रूप में बैंक के पास रखते हैं, उस कैश को हम लोग बोलते हैं प्राइमरी डिपॉजिट. यानी कि कमर्शियल बैंकों के पास जितना भी प्राइमरी डिपॉजिट है, प्राइमरी डिपॉजिट के रूप में जितना भी कैश उनके पास इकट्ठा होता है, उसी को ही आगे क्रेडिट क्रिएशन में बैंक आमतौर पे यूज करते हैं. तो दिस स्टूडेंट्स, बैंक्स ओपन प्राइमरी डिपॉजिट मीन जो भी पर्सन उनके पास डिपॉजिट के फॉर्म में अपना पैसा कैश जमा करता है, बैंक उसको प्राइमरी डिपॉजिट बोलता है. तो स्टूडेंट्स, विद दिस प्राइमरी डिपॉजिट बैंक कैन लेंड मनी टू अ बोरोवर. ओके, मेनी टाइम्स मोर देन दिस प्राइमरी डिपॉजिट. अब बैंक क्या करेगा, वॉच डॉग की तरह उस मनी के ऊपर थोड़ा बैठा रहेगा.
वही जो कैश है या डिपॉजिट जो जमा हुआ है, बैंक किसी जरूरतमंद को दे देगा, किसी एंटरप्रेन्योर को देगा, किसी इंडस्ट्रियलिस्ट को देगा। मे बी इट विल बी गिवन टू ए हाउस होल्ड टू मीट हिज और हर एक्सपेंसेस। जो भी उसकी कोई नीड्स होंगी उसको पूरा करने के लिए उसको उधारी के रूप में दे देगा। इसमें क्या होगा, बैंक इंटरेस्ट भी कमाएगा और बैंक के पास कुछ पैसा भी पड़ा होगा। तो स्टूडेंट्स, अब आपके मन में विचार आ रहा होगा, मान लो आप खुद बैंक में पैसा डिपॉजिट करवाते हो, क्या जब भी कभी जरूरत होती है तो बैंक आपको सेम आपके रुपीज देता है जिसके ऊपर आपने कभी नाम भी लिखा होगा अपना? नहीं देता स्टूडेंट्स, क्योंकि बैंक के पास वो पैसा टिकता ही नहीं है। बैंक उसको कहीं किसी दूसरे को, फिर तीसरे को, फिर चौथे को, फिर एंड सो उन लोगों को वो पैसा दे देता है। अब बैंक को, मान लो आपके मन में ये भी विचार आए कि अचानक से अगर हमें जरूरत पड़ जाए तो बैंक के पास पैसा ही ना हो, बैंक ने तो किसी और को दे दिया, तो इसी चीज को ही आज मैं समझाना चाहती हूँ। दिस इज क्रेडिट क्रिएशन। ओके, तो बैंक को आमतौर पे लोगों की हैबिट्स का पता होता है। मतलब मान लो मैं बैंक की कस्टमर हूँ, बैंक को पता है भी ये लेडी अपनी सैलरी बहुत ज्यादा नहीं निकलवाती, या जो भी पैसा ये विथड्रॉ करती है अपनी मंथली सैलरी में से, या जो भी इसका जो अमाउंट है वो कम विथड्रॉ करती है, अपनी जरूरत के मुताबिक करती है, बाकी पड़ा रहता है। तो ऐसे में बैंक अपने सभी कस्टमर्स की हैबिट्स का अनुमान लगा लेते हैं। तो एक जितना पैसा हमेशा के लिए पड़ा रहता है बैंकों में, उसी के बेसिस पे वो आगे क्रेडिट क्रिएट करते हैं ऑन द इंस्ट्रक्शंस ऑफ आरबीआई। ओके, तो इसका भी एक सिस्टम है, बहुत बड़ा सिस्टम है स्टूडेंट्स, और बहुत कॉम्प्लिकेटेड भी ये सिस्टम है, बट यहाँ पे इजी वे से आपको समझाया जाए, क्योंकि आपके लिए बैंकिंग ये फर्स्ट टाइम ये स्टार्ट हुआ है। ओके, थर्ड पॉइंट क्या है उसके बाद, देखो बोरोअर को मनी देगा बैंक, बट क्या कैसे देगा, मैनी मोर टाइम्स देन प्राइमरी डिपॉजिट। मान लो प्राइमरी डिपॉजिट पूरे बैंकिंग सिस्टम के पास 1000 रुपीज ही है, तो 1000 से भी कितना ही गुना पैसा बैंक दे सकता है, वो मैं आगे समझाऊंगी कितने गुना दे सकता है। ओके, फिर बोरोअर्स अकाउंट इज कंसिडर्ड एज सेकेंडरी डिपॉजिट। स्टूडेंट्स, जो पैसा फर्स्ट जमा करता है बैंक के पास उसको हम बोलते हैं प्राइमरी डिपॉजिटर, बट जो बोरो करता है मनी उसका भी बैंक में एक अकाउंट हो जाता है, एंड दैट अकाउंट इज कॉल्ड सेकेंडरी डिपॉजिट और डेरिवेटिव डिपॉजिट। ठीक है, डेरिवेटिव डिपॉजिट अकाउंट एंड सेकेंडरी डिपॉजिट अकाउंट वी कैन कॉल इट। देन स्टूडेंट्स, बैंक कैन लेंड मनी इक्वल टू CRR। अब बैंक किसके बराबर पैसा रिलीज कर सकता है अपने बोरोअर को, ये एक क्वेश्चन है। तो दिस इज इक्वल टू CRR मींस कैश रिजर्व रेशियो। स्टूडेंट्स, कैश रिजर्व रेशियो इज एन अमाउंट विच इज केप्ट इन कैश बाय द कमर्शियल बैंक्स विद इन देम टू मीट देयर इमरजेंसी नीड्स ऑफ द कस्टमर्स, सो दैट कस्टमर्स मे हैव फुल ट्रस्ट इन द बैंकिंग सिस्टम। दिस CRR इज सेट बाय RBI। नहीं तो बैंक तो सारा पैसा उठा के लोगों को दे देंगे, बोरोअर्स को दे देंगे। तो RBI ने बैंकों के लिए फिक्स कर रखा है CRR के रूप में कुछ कैश रिजर्व रखना। ये कैश रिजर्व बैंक प्राइमरी डिपॉजिट में से रख लेता है और उसके बाद उसको RBI को सेंड कर देता है, ताकि कभी भी इमरजेंसी पड़ जाए, बैंक को कोई फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाए, तो ये CRR के रूप में जो कैश रिजर्व रखा गया है ये बैंक की लाइबिलिटीज को रिड्यूस करने में हेल्प कर सके। क्लियर? तो जितना भी बैंक मैनी फोल्ड PD का मैनी फोल्ड देगा अगर अमाउंट बोरोअर को, तो दैट विल बी इक्वल टू दिस रेशियो, दैट इज कॉल्ड कैश रिजर्व रेशियो। देन स्टूडेंट्स, नेक्स्ट पॉइंट इज दीज लेंड मनी इन फॉर्म ऑफ ए क्रेडिट एंट्री। ओके, क्या बोल रहा है, दीज लेंड मनी मीन्स बैंक्स लेंड मनी इन फॉर्म ऑफ ए क्रेडिट एंट्री नॉट इन कैश। मीन्स अगर बोरोअर के अकाउंट में पैसा जाएगा तो एक कैश एंट्री के रूप में नहीं जाएगा, बल्कि क्रेडिटेड के रूप में जाएगा। आपको भी स्टूडेंट्स, अगर आपको या आपके पेरेंट्स जब बैंक में पैसा विड्रॉ करते हैं या जमा करते हैं, तो बैंक एक आपको मैसेज भेजता है मोबाइल पे कि योर अकाउंट इज क्रेडिटेड टू इतने एंड इतने अमाउंट, और योर अकाउंट इज डेबिटेड टू सम एंड सम अमाउंट। तो इट मीन्स पैसा कैश में नहीं जा रहा है, ओनली एक
क्रेडिट एंट्री के रूप में जा रहा है। मान लो मैं बोरोअर हूँ, मैंने बैंक से 1000 रुपया कर्जा लिया है, तो बैंक मेरे अकाउंट में कैश नहीं डालेगा, ओनली क्रेडिट कर देगा। अभी अगर भी मुझे जब भी जरूरत होगी मैं उसको विदड्रॉ कर सकती हूँ। तो बैंक उस सेकेंडरी डिपॉजिट, मतलब जो मैं बोरोअर हूँ ना बैंक की, तो बैंक ने मुझे क्या बना लिया, अपना एक सेकेंडरी डिपॉजिट बना लिया, डिपॉजिटर बना लिया, और मेरा अकाउंट है जो सेकेंडरी अकाउंट बन गया वहां पे। तो मेरे में जो पैसा है क्रेडिट हो गया, नॉट इन कैश। कैश तो बैंक के पास है और जब भी मेरी मुझे जरूरत होगी मैं अपना उसमें पैसा यूज कर लूंगी। ओके, तो अब आगे क्या होता है, बोरोअर कैन इश्यू चेक इन फेवर ऑफ दिस एसटी। मान लो यही पैसा मैंने जो उधार लिया है मैंने किसी और को देना है, सपोज आगे मेरे किसी जरूरत में काम आने वाला है तो मैंने आगे देना है, तो मैं क्या करूंगी स्टूडेंट्स, बैंक मुझे एक चेक बुक इश्यू करेगा इन फेवर ऑफ माई सेकेंडरी डिपॉजिट। तो वही चेक मैं अगले को दे दूंगी, मतलब देखो कैश में अब भी नहीं गया, मेरे अकाउंट में एंट्री होगी, ठीक है क्रेडिट हो गया, तो बैंक ने मुझे चेक बुक दे दी। भी जब भी आपने किसी को पेमेंट करनी है तो चेक भी साइन करके दे सकते हो। नो डाउट बैंक कैश भी दे देता है बट ज्यादातर चेक में उसको हम लोग आगे देते हैं। तो स्टूडेंट्स ऐसे चेक मैंने किसी और को दे दिया अपनी नीड पूरी करने के लिए, किसी और पर्सन को उसकी पेमेंट कर दी तो वो भी चेक में कर दी, अगला हो सकता है चेक बैंक में जमा करवाई है ना, उसके बाद उसको डिपॉजिट हो, तब भी बैंक उसके अकाउंट में पैसा जमा करेगा, उसको कैश नहीं देगा जब तक उसको जरूरत नहीं पड़ती, समझ के बाद। तो वही पैसा अलग अलग कस्टमर्स में बट जाता है। तो नेक्स्ट, बोरोअर सॉरी टोटल डिपॉजिट विद द बैंक। अब बैंक के पास टोटल डिपॉजिट क्या है बच्चे, पीडी प्लस एसटी, मींस प्राइमरी डिपॉजिट के रूप में सारा पैसा पड़ा है और सेकेंडरी डिपॉजिट के रूप में पड़ा है। ओके, मनी सप्लाई हेल्ड बाय पीपल। अब मनी सप्लाई क्या है, मनी सप्लाई मतलब जो लोगों के हाथ में पैसा है, मींस लोगों का जो पैसा है बैंक के पास अभी पड़ा है, दिस इज मनी सप्लाईज। इसको हम बैंक मनी बोलेंगे जो लोगों का पैसा बैंक के पास पड़ा है, और मैंने मनी चैप्टर में इसको बहुत डिटेल से समझाया है कि व्हाट इज मनी सप्लाई। और मनी सप्लाई के स्टूडेंट्स मेजरमेंट भी हमने करे थे, 3 इसके मेजरमेंट थे है ना, M1, M2, M3, M4, आप उसको एक बार वीडियो को दोबारा देख सकते हो। एंड बैंक कैन क्रिएट क्रेडिट इक्वल टू CRR एज आई हैव टोल्ड यू हियर, एंड हायर द CRR लोअर द कैपेसिटी टू क्रिएट क्रेडिट। अब आपको स्टूडेंट्स ये ध्यान रखना है, ये आपको क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, जितना भी CRR होगा ठीक है बैंक उसके बराबर मैनी फोल्ड कर सकता है पैसे को, बट ध्यान रखना कि हायर द CRR, जितना CRR ज्यादा लगेगा ठीक है, लोअर द कैपेसिटी टू क्रिएट क्रेडिट, यानी कि क्रेडिट क्रिएशन करने की जो कैपेबिलिटी होगी बैंक की उतनी ही रिड्यूस हो जाएगी। अब CRR क्या है, मैंने अभी बताया था CRR इज अ रेशियो टू टेक कैश रिजर्व्स फ्रॉम द प्राइमरी डिपॉजिट्स शुड बी केप्ट विद द RBI। अगर RBI मान लो 100 रुपया मैं जमा करवा रही हूँ तो 10% CRR है, तो 10% कितना हो गया, 10 रुपीज। तो बैंक ने 10 रुपीज कैश के रूप में कहाँ जमा करवाना है, RBI के पास, तो बैंक के पास कितना बचा आगे देने के लिए, 90 रुपीज। अगर यही CRR 20% होता तो 20 रुपीज देने पड़ जाते, बैंक के पास कितना बचता, 80 रुपीज। तो बैंक कैन एक्सटेंड 80 रुपीज इन क्रेडिट क्रिएशन। आई होप आपको समझ आ गया होगा माई डियर स्टूडेंट्स। नाउ दिस इज एन न्यूमेरिकल इलस्ट्रेशन स्टूडेंट्स, दिस इज ए न्यूमेरिकल इलस्ट्रेशन आई हैव टेकन टू मेक दिस लेसन मोर ईजी एंड इंटरेस्टिंग टू यू। ओके, पेपर में आपको दोनों चीजें पूछी जा सकती हैं, प्रोसेस एंड विद न्यूमेरिकल इलस्ट्रेशन। ओके, नाउ स्टूडेंट्स आई एम टेकिंग हियर राउंड्स, मीन्स हाउ मैनी राउंड्स ए बैंक फॉलो टू क्रिएट क्रेडिट विद प्राइमरी डिपॉजिट। ओके, हमेशा ये प्राइमरी डिपॉजिट की हेल्प के साथ ही होगा। लेट अस अज्यूम दैट द होल बैंकिंग सिस्टम हैज 1000 रुपीज इन कैश ओनली। ओके, 1000 रुपीज ही उसके पास है और CRR यहाँ पे मैं ले रही हूँ 10%। ओके, आई एम टेकिंग 10% एज CRR, मीन्स जितना कैश रिजर्व बैंक ने रखना है वो कितना है, 10% है। टोटल
डिपॉजिट का, मीन जो उसके पास प्राइमरी डिपॉजिट है टोटल में उसका। तो स्टूडेंट्स नाउ डिमांड डिपॉजिट कितना हुआ, ओके, दिस इज अ फॉर्मूला 1/CRR मल्टीप्लाइड बाय CR, मीन्स जितना कैश रिजर्व है अपॉन जितना CRR। अब देख लेते हैं स्टूडेंट्स डिमांड डिपॉजिट कितना हुआ। CRR है 10%, कैश रिजर्व मैंने आपको बोला कि 1000 रुपीज है ओनली पूरे इंटायर बैंकिंग सिस्टम के पास। आप अलग अलग वैल्यू भी ले सकते हो अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग। एंड स्टूडेंट्स हेयर 10%, 1/10% मीन्स 100/10 मल्टीप्लाइड बाय 1000। एंड हेयर द वैल्यू आफ्टर मैथमेटिकल सॉल्यूशन इट विल गिव अस 1000 रुपीज एट ऑल। मीन्स हमारा जो डिमांड डिपॉजिट है वो 1000 से कितना बन जाना चाहिए, 10,000। आप हमेशा ध्यान रखना कितने राउंड बैंक लगा सकता है अपने CRR के बराबर, यानी कि कैश रिजर्व रेशो आगे कितनी बार, यानी कि जो प्राइमरी डिपॉजिट है उससे कितनी बार आगे किसी बोरोवर को सेकेंडरी अकाउंट बनाने में हेल्प हो सकते, कितने लोगों को मनी लेंड की जा सकती है, इसी को हम क्रेडिट क्रिएशन बोलते हैं। बैंक 1000 रुपीज से ही 10,000 बना लेगा। नाउ लेट्स सी हाउ स्टूडेंट्स दिस इज फर्स्ट राउंड। मान लो यही प्राइमरी डिपॉजिट बैंक ने फर्स्ट बोरोअर को यहाँ पैसा देना है, तो हेयर PD प्राइमरी डिपॉजिट मतलब कैश डिपॉजिट आई एम टेकिंग हेयर, हेयर सेकेंडरी डिपॉजिट शो कर रही हूँ, लोन दे रही हूँ, यहाँ पे कैश रिजर्व है। अब कैश रिजर्व कितना है, ओके 10,000 का 10% कितना हुआ कैश रिजर्व 100 रुपीज। तो स्टूडेंट 100 रुपीज को डिडक्ट करने के बाद हाउ मच इज लेफ्ट, दैट इज सेकेंडरी डिपॉजिट। बैंक कैन एक्सेस और क्रिएट क्रेडिट इक्वल टू 900 रुपीज। 1000 कैश है बैंक के पास, ये कैश रिजर्व रखना अकॉर्डिंग टू CRR इट इज वेरी नेसेसरी फॉर द बैंक। तो बैंक ने 100 रुपए अपने पास रख लिया, हाउ मच इज लेफ्ट, 900 इज लेफ्ट, ओके। तो 900 इज गिवन टू पर्सन बी, ए का डिपॉजिट था ना, अब ये बी को पर्सन को उधारी दे रहा है बैंक 900 1000 से, ओके। अब आगे देखो सेकेंड राउंड आ गया, सपोज एक सी पर्सन चला गया उधार लेने बैंक के पास बोरो करने मनी, तो बैंक ने उसको भी लेंड कर दी, ले जा भाई तू भी ले जा। अब कितना जाएगा, अब 10,000 में से 100 तो गया RBI के पास कैश रिजर्व के अकॉर्डिंग, अब बैंक के पास कितना बचा, आप सोचोगे ये तो बी को दे दिया, बच्चे ये बी को दिया नहीं, बैंक हैज ओनली शो ए क्रेडिट एंट्री टू द अकाउंट ऑफ पर्सन बी नॉट गिवन इन कैश, दैट मींस कैश के रूप में अभी भी ये बैंक के पास है और बैंक के पास ये नेक्स्ट राउंड में क्या बन गया, उसका प्राइमरी डिपॉजिट बन गया, क्लियर। तो अब ये प्राइमरी डिपॉजिट हो गया, नाउ बैंक हैज टू कीप हाउ मच, 10% ऑफ कैश रिजर्व। 900 का कैश रिजर्व 10% कितना हुआ, 90 रुपीज ओनली। तो सी पर्सन को बैंक कितना पैसा दे सकता है, 900 माइनस 90 मीन्स 810 रुपीज अब भी बैंक सी को दे सकता है। सपोज डी पर्सन चला गया कि मुझे भी उधार दो, मुझे भी दो, क्या अब बैंक इसी कैश को एक्सेस कर देगा पर्सन डी को दे देगा, ओके। तो ऐसे ही पर्सन डी को कितना देगा, नॉट 810 आफ्टर डिडक्टिंग 81 रुपीज, दैट इज 10% ऑफ 810 रुपीज टू पर्सन डी, मीन्स 729 रुपीज ही विल एक्सेस, he will lend to the person who was demanding this money, okay. You see students I have taken here 3 rounds, you can take how many rounds, I have told you earlier you can take these rounds equal to cash reserve ratio, 10% cash reserve ratio hai na, so you can make 10 rounds of the total, okay. अप टू 10 राउंड्स टिल एक्सेस रिजर्व्स आर इक्वल टू 0। जब आप 10 राउंड्स में पहुंचोगे तो यू विल सी जो यहाँ पे रिजर्व रेशियो बचेगा 0 बच जाएगा, ओके। मतलब जो भी डिडक्शन के बाद उसका पैसा बचेगा धीरे धीरे ये 0 हो जाएगा 10 राउंड्स तक, आप इसको प्रूव करके देख सकते हो। तो स्टूडेंट्स हाउ मच PD विल शो हेयर,
10,000 रुपीज एज वी हैव फाइंड दिस वैल्यू हेयर। ठीक है, डिमांड डिपॉजिट कितना था यहाँ पे, कैश रिजर्व लगा के और कैश रिजर्व रेशियो लगा के ये बना था 10,000 रुपीज। बैंक ने 1,000 रुपए का कितना क्रेडिट क्रिएट कर दिया, इक्वल टू 10,000 रुपीज। ओके, यू कैन सी हियर आफ्टर 10 राउंड्स। ओके जी, घटता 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 कितना बन जाएगा, जीरो। तो इसको सारे चीजों को जोड़ोगे तो अपने पास 10,000 रुपीज बन जाएगा। एंड स्कैंडी डिपॉजिट्स कितने बन गए, मतलब बैंक ने कितना और क्रिएट कर दिया, 9,000 के बराबर। अब 10,000 माइनस 9,000, तो बैंक के पास अब भी कैश रिजर्व कितना बचा हुआ है, जो प्राइमरी डिपॉजिट था यानी कि 1,000 रुपी था, अब भी बैंक के पास पड़ा है। मतलब अगर ए पर्सन चाहे, जिसका वो प्राइमरी डिपॉजिट था, अगर बैंक से विड्रॉ करना चाहे, ही कैन विलिंगली एंड हैप्पीली कैन डू। तो स्टूडेंट्स, दिस इज क्या बोल लोगे उसको, झलक है एक तरह का, ये झलक है। मीन्स बैंक किस तरह से क्रेडिट क्रिएट करता है, वैसे ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है और बैंक्स इसमें और बहुत कुछ करते हैं। जैसे हमने इसमें लिया यानी कि बैंक को कितना इंटरेस्ट मिलता है ना, वो भी जुड़ जाता है। वो सारी चीजें वॉलेट कैश में चली जाती है बैंक की, और ऐसी सारी चीजों के ऊपर मैं चर्चा करूंगी अपनी बाकी आने वाली वीडियोज में। आई होप स्टूडेंट्स यू मस्ट क्लियर हेयर व्हाट इज बैंकिंग सिस्टम एंड प्रोसेस ऑफ क्रेडिट क्रिएशन। ओके, दिस क्वेश्चन, दिस कंटेंट विल हेल्प यू फ्रेमिंग 6 मार्क्स क्वेश्चंस एज वेल एज 4 मार्क्स क्वेश्चंस। अगर आपको ओनली न्यूमेरिकल पूछा जाता है तो भी ये 4 मार्क्स का बन गया, आप इसके एग्जांपल दे सकते हो। अगर आपको यही क्वेश्चन 4 मार्क्स में पूछा गया तो प्रोसेस पूछा गया तो आप सारा वो थ्योरी पार्ट दे सकते हो जो मैंने पीछे बताया आपको। अगर 6 मार्क्स में आ गया थ्योरी बता के, आप उसकी न्यूमेरिकल एग्जाम्पल एक्सेस कर सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, नाउ आई विल ब्रिंग अ न्यू वीडियो शॉर्टली आफ्टरवर्ड्स, अप टू व्हेन यू एंजॉय दिस वीडियो। ओके, एंड कीप वॉचिंग, कीप एंजॉयिंग सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स। टिल देन, बाय बाय।